हेलो दोस्तों, बाइक टेक्निकल में आज एक बार फिर स्वागत। आप देख सकते हैं मेरे पास पल्सर बाइक का हेड है। ये हेड है इसका, और इसके नया वाल है ये वाला, और ये पुराना वाल है। और हेड में वाल आज कैसे फिट करेंगे इसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। आपको मैं दिखा दूँ, मैंने पूरा इधर से साफ कर दिया हेड को। ये इस साइड से ये पूरा हेड हमारा साफ़ हो चुका है। और ये नया वाल है इसका, इसको इसके अंदर बैठाना है। उससे पहले इसको हम यहाँ पे सीट बनाएंगे, जो सीट, ताकि यहाँ पे पेट्रोल की लीकेजिंग ना हो। और हमारा पुराना वाला वाल है, आपको दिखा दूँ, देख सकते हैं इसका बहुत बुरा कंडीशन था। और ये वाल पूरा कट चुका है। ये देखेंगे आपको एक कटा हुआ वाल नज़र आएगा। पूरा गड्ढा हो गया है, यहाँ पे माल नहीं है इसमें, ये पूरा कट चुका है और ये ख़राब हो चुका है वाल। और ये पुराना वाला एक दूसरा वाला छोटा वाला, इसको भी आपको दिखा दूं, देख सकते हैं इसका भी बहुत बुरा कंडीशन है। ये वाल ख़राब है। गाड़ी के अंदर कंप्रेसर बिल्कुल भी नहीं था, इस वजह से मुझे इसे बदलना पड़ रहा है। पल्सर 125 सीसी बाइक का हेड है, BZ6 मॉडल है, और इसका नया वाल है। अब इसको मैं सीट कैसे बनाऊँगा इसको आपको मैं दिखाऊँगा। इसके लिए हमें एक ये दोस्तों हमारा पेस्ट है। इस पेस्ट की मदद से हम इसका सीट बनाएंगे। पहले हम क्या करेंगे, देख सकते हैं इस साइड इधर का हिस्सा और एक हिस्सा है, पहले मोटे वाले को मारेंगे वाल पे मतलब इसमें लगा के हल्का हल्का, और फिर इसको हम घुमाएंगे। मैं करके दिखाता हूँ किस प्रकार से आपको करना है, उसी प्रकार से आपको करना है जैसे मैं करूँगा। ये जो वाल है, वाल में हल्का से लेंगे पेस्ट, इस प्रकार से कुछ ऐसे। बड़ा वाला वाल है, इसमें लगाने के बाद ये हेड आपको नज़र आ रहा है सामने, ये देख सकते हैं छोटा वाला है और ये बड़ा वाला है। तो जो बड़ा वाल है हमारा, ये बड़ा वाल बड़े के होल के अंदर डालेंगे। ये इसमें कुछ इस प्रकार से ये घुस गया। अब हमारा छोटा वाला जो है, इसको उसी प्रकार से इसमें भी लगाएंगे पेस्ट को। इसे बोलते हैं हेड ग्रेंड करना है मुझे इसे इस प्रकार से। अब हटा देते हैं। अब मुझे इसको इसके ऊपर रख देना है। इस पाइप को मैं हल्का पेट्रोल, दोस्तों आप देख सकते हैं जिस प्रकार से मैं कर रहा हूँ इसी प्रकार से आपको करना है। और इसका हेड का जो सीट है वो बन जाएगा। इसी प्रकार से करना होता है। एक पाइप लगा लेंगे, आप देख सकते हैं ये वाल मैंने निकाला है, ये देख सकते हैं। ये पूरा सीट को काट दिया वाल ने। ये आपको मैं दिखा दूँ कैमरे में, ये देख सकते हैं वाल कहाँ गया। कैमरा अबे किधर है, अबे किधर है, ये देख सकते हैं वाल। ये इसी प्रकार से जैसे मैंने इस बड़े वाले को किया है, बड़ा वाला वाल, इसी प्रकार से मैं छोटे वाले को कर लेता हूँ। ये देख सकते हैं। और छोटा वाला करने के बाद फिर मैं इसका जो पेस्ट है, अब फिर इधर से फिनिशिंग वाला ले लूँगा, इसको लगा के इसी प्रकार से मारूंगा दोनों वाल पे। इसी प्रकार से आपको करना है। मैं ये सब कर लेता हूँ, फिर आगे मिलता हूँ। ये सब मैं मतलब कर लेता हूँ। जैसे मैं अभी रगड़ रहा था, इसे घुमा पाइप में लगा के घुमा रहा था वाल को, इसी प्रकार से दोनों कर लेना है। उसके बाद जो डब्बा है फिनिशिंग वाला आपको ले लेना है, उसको भी लगा कर लेना है। इसको जब करना होगा तो एक बार क्या करना, पेट्रोल से अच्छे तरीके से वाल को और हेड दोनों को अच्छे तरीके से साफ कर लेना, फिर फिनिशिंग वाला ये इसको मारना है। दोस्तों मैं इसके अंदर छोटा वाला वाल घुमा रहा हूँ, बड़ा वाला देख सकते हैं रखा हुआ है यहाँ पे, छोटा वाला कर रहा हूँ मैं। देख सकते हैं इसके अंदर ये घूमेगा इस प्रकार से, जैसे घूम रहा है हेड में,
ये घूमता रहता है और कट सीट इसका कटता रहेगा और बैठ जाएगा अच्छे तरीके से। घर्षण सावट होता है इसका। इसी प्रकार से करना रहता है इसको। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो कृपया करके सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को चालू कर दें, ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ यूट्यूब पर तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाए और मेरे वीडियो से आपको कुछ अच्छा जानकारी मिले और सीखने को कुछ मिलता रहेगा। और मैं पल्सर का सिलेंडर की हेड वगैरह, गियर बॉक्स वगैरह का फिटिंग कर रखा हूँ, डिस्कोर का एंड बाइकों का। आप मेरे चैनल पर जाके वीडियो को ऊपर नीचे करके देख सकते हो। दोस्तों देख सकते हैं मैंने इसमें मोटा वाला मार दिया है ये पूरा, और धुलाई पेट्रोल से साफ भी कर दिया। अब फिनिशिंग को मारने जा रहा हूँ, इसको लगा के मारूंगा। छोटे में लगा लेता हूँ जो फिनिशिंग का है, देख सकते पतला होता है इसको, और छोटे वाले में डाल देता हूँ। ये गया। इसी प्रकार से बड़े वाले को भी लगा देता हूँ। ये बड़े वाले में लगा देता हूँ ये। अब इसी प्रकार से पाइप की मदद से इसे घुमाना है, इस प्रकार से घुमाता हूँ। तो हमारा वाल एक तैयार हो चुका है, छोटा वाला। बड़ा वाला मैं कर रहा हूँ। ये आपको बता दूँ दोस्तों, अगर वाल हमारी बाइकों का ख़राब रहता है क्या क्या दिक्कत हो जाता है। सबसे पहले दिक्कत, बाइक में स्टार्टिंग प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होगा, स्टार्ट जल्दी बाइक नहीं होगी, और गाड़ी का किक जो है बिल्कुल ढीला हो जाता है। इतना ज़्यादा ढीला किक का वो ढीला रहेगा किक, या पाँव रखेंगे किक ऑटोमेटिक नीचे चला जाएगा, और किक ऑटोमेटिक नीचे जाने का कारण होता है वाल ख़राब हो गया है, कंप्रेसर गाड़ी के अंदर दम नहीं रहता है। और गाड़ी चलाने पे गाड़ी भागेगी, लेकिन अगर लोड डाल देंगे 2-3 जने बैठ जाएंगे तो गाड़ी सही से चलेगी नहीं। पिकअप दिखाएगी लेकिन वो लोड नहीं ले पाएगी, बहुत लेट स्पीड वगैरह बनाता है बाइक वाल ख़राब हो जाने पे। और माइलेज की दिक्कत आता है, इसकी माइलेज बहुत कम देगी बाइक। तो ये हो गया हमारा, ये भी वाल हो चुका है। अब मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ। अब मुझे चेक करना है इसका लीकेज। यहाँ पे उंगली दाब के रखेंगे कुछ इस प्रकार से, ये दाब के रखूंगा। यहाँ पे पेट्रोल डालूंगा। यहाँ पेट्रोल भर चुका है, भरा हुआ है, और यहाँ पे दाब के रखेंगे और देखेंगे यहाँ पे पेट्रोल आ रहा है कि नहीं। देख सकते हैं इस जगह पे पेट्रोल नहीं आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत मामूली सा पेट्रोल यहाँ पे देखने को मिला है। इतना कुछ भी नहीं है। अगर मैं इसे दाब के रखूँगा या इसका जो स्प्रिंग यहाँ से लगा दूंगा, पूरा प्रॉपर तरीके से वाल को टाइट करके रखेगा, प्रेशर बना लेगा, फिर ये भी जो हल्का सा लीकेज यहाँ पे आपको दिख रहा है ये भी बंद हो जाएगा। अभी हल्का सा बहुत आ रहा है, जो कि स्प्रिंग पूरा फिट कर दूंगा हेड को, तो यहाँ पे लीकेज बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो हमारा यानी कि यहाँ पे सही है। अब देखो मैं इसे देखो कितना ज़्यादा पेट्रोल देखिए। अगर ज़्यादा पेट्रोल यहाँ पे आता फिर दिक्कत होता, फिर मुझे और भी ज़्यादा इस वाल को इसमें पेस्टिंग करना पड़ता, रगड़ना पड़ता। अब मैं छोटे वाले को चेक कर लेता हूँ। फिर उसके बाद हेड को मैं फिट कैसे करते हैं, वाल को कैसे मतलब पूरी अच्छे तरीके से फिट करेंगे, स्प्रिंग वाला कैसे डालेंगे, उसको बारे में बताऊँगा। छोटे में देख सकते हैं लीकेज ज़्यादा दिखाई दे रहा है, इसे हल्का और मैं पेस्टिंग करूँगा। अभी हल्का और मार देता हूँ, सही हो जाएगा, फिर ये ख़त्म हो जाएगा। चलिए दोस्तों मैं अभी हल्का और पेस्ट कर देता हूँ छोटे वाले को, इससे दिक्कत आ सकता है। दोस्तों हमारा हेड का फिट तैयार हो चुका है। अब मैं इसे फिट करने जा रहा हूँ इसका वाल। और वाल फिट करने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे क्या क्या सामान कहाँ कहाँ पे लगेगा। देख सकते मैं वाल फिल इसमें लगाने जा रहा हूँ। उससे पहले मैं कोई वाल फिल लगाने का तरीका दिखा देता हूँ। ये छोटे छोटे वाल फिल हैं, ये लगेंगे इस प्रकार से, कुछ जिस प्रकार से मैं लगा रहा हूँ आपको वीडियो में दिख रहा होगा।
इसी प्रकार से दोनों हमें वाल फिल लगा देना है दोनों साइडों में। वाल फिल हमारा दोस्तों लग चुका है। अब उसके बाद एक वारफल डालेंगे कुछ इस प्रकार से, देख सकते हैं जिसका मैं डाल रहा हूँ वारफल। दोनों साइडों में वारफल हमारा लग गया है। अब जो हमारा इधर पीछे से आएंगे, यहाँ पे देखेंगे बड़ा वाल है, और जो बड़ा होल दिखेगा आपको उसी होल में हमें बड़ा वाल को लगाना है, और छोटे होल में छोटा वाल लगाना है। देख सकते हैं मैं उसे लगा रहा हूँ। अब एक लेंगे, नीचे लगाएंगे कपड़ा, एक कुछ इस प्रकार से कपड़े को लपेट लेंगे अच्छे तरीके से। देख सकते हैं मैं लपेट रहा हूँ कपड़ा, ये इसी प्रकार से आपको भी करना। और हेड के नीचे जो वाल होता है, वाल के ऊपर लगा के फिर हेड को पलट दे, इस प्रकार से रख देना है। और फिर एक स्प्रिंग को क्या करेंगे, जो पीला वाला हिस्सा नज़र आएगा आपको ऊपर नीचे की साइड करना, ना कि ऊपर। ये पीला हिस्सा नीचे की साइड रखना है, और इसमें लगा देना है चाबी। जो इसके छोटे छोटे लॉक होते हैं, इन लॉक को लगाना है। ये लॉक मैं लगा रहा हूँ, देख सकते हैं 2 लॉक होते हैं, 4 होते हैं, 2 इसमें लगेंगे 2 इसमें लगा के इस लग गया है। और अंगूठे कुछ इस प्रकार पे अपने अंगूठे की मदद से, ये अंगूठा जो है इसकी मदद से प्रेस करना है, मतलब दाबना है ताकत से। जो जितना भी ताकत आप लगा सकते हैं। देख सकते हैं बैठ गया। अब उसके बाद क्या करना है, हमें दूसरा वाला इसी प्रकार से बैठाना है। उसके लिए भी हमें पूरा यही प्रोसेस करना है, स्टेप लगाना है जो स्टेप हमने पहले लगाया था। बिल्कुल सेम यही तरीका से वाल फिट करना है। पल्सर का तो आसानी से बैठ जाता है अंगूठे से। बाकी अन्य बाइक जो होता है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता है, हाथ से नहीं बैठता है। खास करके पल्टीना बजाज सिटी 100, इसमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है बैठाने में। उसके लिए दूसरा तरीका है, जब मैं उसका हेड बैठाऊँगा फिर आपको दिखाऊँगा कि इजी तरीका क्या है। ये मैं उसका उपाय मैंने लगा लिया कैसे बैठाना होता है। बहुत ही ईजी तरीका है बैठाना पल्टीना का। बहुत से भाई को दिक्कत होता है, लेकिन उसका जुगाड़ मैंने बना रखा है, जो कि उसका हेड जब फिट करूँगा जब मैं दिखाऊँगा। अब ये देख सकते हैं इसमें भी मैं वही स्टेप लगा रहा हूँ, ये दाब दिया, बैठ गया। ये भी देख सकते पूरा बैठ गया है। ये हमारा हेड दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अब गाड़ी बिल्कुल मक्खन की तरह चलेगी, भागेगी बूम बूम करके। थैंक यू दोस्तों, वीडियो में बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारे चैनल पे कुछ अच्छी जानकारी मिली हो तो कृपया करके फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को चालू कर लें।